वाली मशीन सीजन को था फॉल्ट किंवा वेल्डरला पटाई या वेल्डिंगला क्या हुआ है इसमें भाई साहब? ये सर थोड़ा मसला आया इसको, हाँ, अंदर से कोई मसला हुआ टूटा पार्टी इसका। फिर इसका फॉल्ट मिला है अभी? जी जी फॉल्ट मिल गया, बस ये लाइट नहीं आई। तो ये स्टार्ट हो जाएगी कितने बजे तक? 1-2 घंटे में हो जाएगी? अगर लाइट आए तो आधे घंटे का काम। आधे घंटे का? ठीक है।